गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई दीपाली बोयर, फैकल्टी ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, वेलकम यू ऑल इन दी कंट्रोल सिस्टम इंजीनियरिंग लेक्चर. सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न दी बोडे प्लॉट. सो लेट अस सी व्हाट इज अ बोडे प्लॉट. बोडे प्लॉट इज अ प्लॉट व्हिच इज यूज्ड टू फाइंड आउट द स्टेबिलिटी ऑफ एनी कंट्रोल सिस्टम. इट इज अ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू फाइंड आउट द मैग्नीट्यूड प्लॉट एंड फेज प्लॉट, एंड फ्रॉम दिस बोथ प्लॉट वी गेट द स्टेबिलिटी ऑफ एनी कंट्रोल सिस्टम. एंड दिस इज फाइंड आउट विद द हेल्प ऑफ ए ट्रांसफर फंक्शन व्हिच इज helpful for finding the stability of any system. So let us see what is a Bode plot. So our today's topic is Bode plot, which is asked for the 14 marks numerical question in the university. So in the Bode plot we have to learn the two topic. First is the magnitude plot. In this magnitude plot we have to find out the slope of a particular factor. So in this magnitude plot we have a standard formula to finding the slope, that is plus minus n into 20 unit is dB by decade, which is the formula of a slope. Okay, so when the factor is from numerator, agar aapka factor numerator mein hai, so we have to take a positive value, and if our factor is of a denominator then take a negative value. Okay, so in this way we required a slope for the magnitude plot. We can find out by using formula plus minus n into 20. Okay, then in phase plot, the second plot which is used in a Bode plot is a phase plot. In this case you have to find out the phi, and there is a standard formula to find out this phase angle is plus minus n into tan inverse ratio of imaginary pole upon real pole. Okay, where IP is the imaginary pole, that is comes with a factor imaginary pole, and RP which is a real pole, that is a real value of the factor. Okay, then this is again, agar aapka factor numerator ka hota hai to we have to take plus minus n, and if your factor is from denominator then take negative n into tan inverse imaginary pole by real pole. Okay, if your factor is, jo factor aapka banta hai in the transfer function, so if your factor is a constant, agar wo constant hai to in that case your slope is zero. Theek hai, in the same your phase angle is also zero for the constant factor. ठीक है, constant means अगर आपका कोई value है 120, एक single factor है, तो उस factor का आपका slope रहेगा zero और उसका phase angle भी रहेगा zero. ठीक है, अगर आपका जो factor होता है वो single s के form में है, ठीक है, single s, s square, s dash या फिर s cube, ऐसा अगर कोई factor है तो उसके लिए आपका slope जो होता है वो according to this formula में formula के हिसाब से होता है. लेकिन इसका जो corner frequency हम लोग निकालते हैं तो उसका corner frequency not applicable होता है. ठीक है, so for the magnitude plot we required a slope, we required a corner frequency, we required cumulative slope. So let us see one of the numerical, based on that we can find out the Bode plot. Okay, so here I consider one of the numerical asked in the university, that transfer function diya hua hai, gh is equal to k into 1 plus 0.2s into 1 plus 0.025s upon s cube into 1 plus 0.001s into 1 plus 0.005s. ठीक है, आपको क्या करना है, अगर इस ट्रांसफर फंक्शन में कहीं पे भी k आता है तो के उस के को आपको हटाना है. ठीक है, तो के को अगर आपको हटाना है तो वी हैव टू पुट दैट के इज इक्वल टू 1. ठीक है, तो के इज इक्वल टू 1 अगर हम लोग पुट करेंगे तो ये के यहाँ से चला जाएगा. उसके बाद अगर आपको मैग्नीट्यूड प्लॉट ड्रॉ करना है तो उसके कैलकुलेशन के लिए ये जो फैक्टर्स है इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ता है 1 प्लस एस के फॉर्म में. ठीक है, जब तक ये 1 प्लस एस के फॉर्म में नहीं होगा तब तक हमारा कैलकुलेशन भी नहीं होगा. ठीक है, तो ये k मैं हटा दूंगी बाय पुटिंग k इज इक्वल टू 1. तो ये जो इक्वेशन है उसको 1 प्लस s के फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करूंगे, तो दिस इज 1 प्लस s डिवाइड बाय, ये जो इसका कोएफिशिएंट रहेगा इसका आपको लेना है रेसिप्रोकल. ठीक है, जो भी s का कोएफिशिएंट रहेगा उसका रेसिप्रोकल, s का कोएफिशिएंट इसका रेसिप्रोकल, इसका कोएफिशिएंट 1/0.2 रेसिप्रोकल लिया है मैंने, इसका भी कोएफिशिएंट उसका रेसिप्रोकल लिया है,
इसका कोएफिशिएंट 1/0.005 रेसिप्रोकल लिया है, सो दैट आपका क्वेश्चन, आपका जो फैक्टर है वो कन्वर्ट हो जाएगा आपका 1+s के फॉर्म में, ठीक है, जो आपको कैलकुलेशन के लिए रिक्वायर्ड है। उसके बाद ये जो 1/0, फिर हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि कैसे आता है, तो दिस विल बी 1+s, 1/0.2 इज 5, अगर आप कैलकुलेट करते हो तो दिस इज 1+s/5 आ जाएगा। 1/0.025 इज 40, तो हमारा इक्वेशन बन जाएगा 1+s/40, ठीक है। फिर ये s क्यूब एज इट इज रहेगा, 1/0.001 होता है 1000, तो आपका इक्वेशन बन जाएगा 1+s/1000। देन 1/0.005 इसको अगर कैलकुलेट करते हो तो यू गेट 200, सो दिस विल बी 1+s/200। तो हमारा ये इक्वेशन अभी कन्वर्ट हो चुका है 1+s के फॉर्म में। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे पुट करना है s के जगह पे jw, क्योंकि हमको कैलकुलेशन में चाहिए इमेजिनरी फैक्टर एंड रियल फैक्टर, ठीक है, मतलब इमेजिनरी पोल और रियल पोल हमको चाहिए। सो वी हैव टू पुट s इज इक्वल टू jw हियर, तो हमारा इक्वेशन बन जाएगा gh इज इक्वल टू 1+jw/5, देन 1+jw/40, देन यहाँ पे आ जाएगा हमारा jw का क्यूब, दिस विल बी 1+jw/1000 एंड दिस इज 1+jw/200, ठीक है। सो इन दिस वे अवर इक्वेशन इज कन्वर्टेड इनटू 1+s फॉर्म एंड इन द इमेजिनरी एंड रोल फैक्टर। नाउ वी हैव टू कंटिन्यू विद द मैग्नीट्यूड प्लॉट। अभी आपको कैलकुलेशंस करने हैं मैग्नीट्यूड प्लॉट के लिए, तो सबसे पहले कैलकुलेशन होगा मैग्नीट्यूड प्लॉट का। तो मैग्नीट्यूड प्लॉट के लिए हम लोग यहाँ पे टेबल बनाते हैं, तो टेबल में हमारा पहला आएगा फैक्टर, ठीक है, उसके बाद में लेना पड़ता है आपको कॉर्नर फ्रीक्वेंसी, उसके बाद में आता है स्लोप, और उसके बाद में आता है क्यूमुलेटिव स्लोप, और उसके बाद में आता है आपका फेज एंगल डिनोटेड बाय फाई। ओके, सो लेट अस सी ये कैसे कैसे लिखना पड़ता है, मैं आपको बताती हूँ। इसको एक टेबुलर फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। तो फैक्टर जो लिखते हो आप, ये हमारा फाइनल ट्रांसफर फंक्शन है, इसका फैक्टर जो लिखोगे तो पहला फैक्टर एक तो आपका कांस्टेंट रहेगा, नहीं तो फिर आपका एस के फॉर्म वाला रहेगा, ठीक है। तो एस के फॉर्म में सिर्फ हमारा एक ही पहला फैक्टर है जे डब्ल्यू, दैट इज जे डब्ल्यू क्यूब, मतलब एस क्यूब। तो ये आप सबसे पहले लिखोगे, तो ये जो नीचे वाले फैक्टर्स है, ठीक है, ये नीचे वाले जो है ये डिनोमिनेटर में है और ऊपर वाले जो है वो न्यूमरेटर में, तो ये पॉजिटिव में आएंगे और ये निगेटिव में आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको फैक्टर लिखना पड़ता है। सबसे पहला फैक्टर आपका सिंपल एस वाला रहता है, नहीं तो फिर आपका कांस्टेंट रहेगा। तो ये हमारा पहला फैक्टर जो है वो डिनोमिनेटर में है, तो आप इसको लिखोगे जे डब्ल्यू क्यूब, ये मेरा पहला फैक्टर हो गया। दूसरा फैक्टर इंक्रीजिंग में अगर देखोगे तो ये आएगा, तो ये न्यूमरेटर में है तो उसको एज इट इज लिखो 1/jw/5। उसके बाद तीसरा फैक्टर मेरा आएगा 40, तो ये भी न्यूमरेटर में है 1+jw/40, ठीक है। चौथा मेरा फैक्टर आएगा 200, तो ये डिनोमिनेटर में, तो इसको लिखो 1/1+jw/200, ठीक है। और मेरा नेक्स्ट फैक्टर आएगा दैट इज 1000 का, सो दिस विल बी, तो मेरा नेक्स्ट जो फैक्टर है दैट विल बी इन डिनोमिनेटर में है, सो दिस इज 1/1+jw/1000, ठीक है। तो ये मेरे हो गए पांच फैक्टर। तो इसकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी कैसे आएंगे, तो जो भी कांस्टेंट फैक्टर होता है या फिर एस के फॉर्म वाला इक्वेशन होता है उसका कॉर्नर फ्रीक्वेंसी नॉट अप्लीकेबल होता है, ठीक है। इसका कॉर्नर फ्रीक्वेंसी मतलब डब्ल्यू के नीचे जो रियल वैल्यू रहेंगी वो इसकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी रहेंगी, यहाँ पे W के नीचे जो रियल वैल्यू होंगी वो इसकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी होंगी। देन इन दिस फैक्टर द रियल वैल्यू इज 200, इन दिस फैक्टर रियल वैल्यू इज 1000, ठीक है। सो इस तरीके से हमको फाइंड करना पड़ता है कॉर्नर फ्रीक्वेंसी। तो कांस्टेंट फैक्टर या फिर एस फॉर्म वाला रहता है उसके नॉट अप्लीकेबल रहता है। उसके बाद स्लोप, स्लोप के लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था दैट विल बी +(n)(20), ठीक है, ये इसका यूनिट होता है dB/dk, ठीक है, या फिर dB लिख सकते हैं आप लोग। अभी ये वाला फैक्टर कहाँ पे है, डिनोमिनेटर में है, तो ये हो जाएगा -(n)(20),
ये कहाँ पे है आपका न्यूमरेटर में, तो दिस इज प्लस एन इंटू 20, ये न्यूमरेटर में प्लस एन इंटू 20, ये डिनोमिनेटर में है तो माइनस एन इंटू 20, दिस विल बी इन ए डिनोमिनेटर तो माइनस एन इंटू 20, ठीक है। अभी इसमें s मतलब s का पावर कितना है 3, तो n कितना होगा आपका 3, तो दिस विल बी माइनस 3 इंटू 20, माइनस 3 इंटू 60, तो दिस विल बी माइनस 60। यहाँ पे n कितना है मतलब s का पावर कितना है सभी फैक्टर में, यहाँ पे भी 1 है, 1 1 1, यहाँ पे s क्यूब है इसलिए n इज इक्वल टू 3 है। सो ये हो जाएगा आपका प्लस 20, ये हो जाएगा प्लस 20, ये हो जाएगा माइनस 20 एंड दिस विल बी माइनस 20, ठीक है। उसके बाद आपको फाइंड करना है क्यूमुलेटिव स्लोप। तो क्यूमुलेटिव स्लोप जब आप फाइंड करते हो तो पहला जो स्लोप होता है वो एज इट इज लिखो, दैट इज माइनस 60, ठीक है। फिर दूसरा क्यूमुलेटिव स्लोप जब आप फाइंड करोगे तो दिस प्लस नेक्स्ट स्लोप के आपको करना है एडिशन, तो दिस विल बी माइनस 60 प्लस 20, ठीक है। तो माइनस 60 प्लस 20 ये आपका आ जाएगा माइनस 40, ठीक है। फिर दिस प्लस दिस, तो ये हो जाएगा माइनस 40 प्लस 20, दैट इज माइनस 20। फिर दिस प्लस दिस, इनकी एडिशन माइनस 20 प्लस माइनस 20, तो ये हो जाएगा माइनस 40। और फिर इनकी एडिशन दैट इज माइनस 40 प्लस माइनस 20, तो ये हो जाएगा माइनस 60, ठीक है। सो इन दिस वे यू गेट ए क्यूमुलेटिव स्लोप। नाउ यू हैव टू कैलकुलेट द फेस एंगल। तो फेस एंगल के लिए भी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, लेकिन अगर आपका सिंगल एस या फिर कांस्टेंट वैल्यू होती है तो उसके लिए फेस एंगल जीरो होता है, लेकिन सिंगल एस वाला रहेगा तो उसके लिए फॉर्मूला अलग होता है, दैट इज प्लस माइनस एन इंटू 90 होता है, ठीक है। एन यहाँ पे है 3 और ये डिनोमिनेटर फैक्टर है इसलिए ये हो जाएगा माइनस एन इंटू 90, दैट इज माइनस 3 इंटू 90, सो दिस विल बी माइनस 270 डिग्री, ठीक है। नाउ यहाँ पे हमारा फॉर्मूला हो जाएगा, न्यूमरेटर है तो प्लस एन इंटू टैन इनवर्स इमेजिनरी पोल अपॉन रियल पोल, ठीक है। सेम फॉर्मूला यहाँ पे भी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्लस आएगा, ये माइनस रहेगा, ये माइनस रहेगा, ठीक है। तो एन सभी में वन है तो हमारा फॉर्मूला बन जाएगा टैन इनवर्स इमेजिनरी पोल कौन रहेगा, जे का कोएफिशिएंट दैट इज डब्ल्यू, और रियल पोल इसके नीचे वाला दैट इज फाइव, ठीक है। देन दिस विल बी प्लस टैन इनवर्स इमेजिनरी पोल को नहीं यहाँ पे W, और रियल पोल कितना है 40। देन दिस विल बी माइनस टैन इनवर्स इमेजिनरी पोल कितना है W, और रियल पोल कितना है 200, ठीक है। यहाँ पे इमेजिनरी पोल W और रियल पोल कितना है 1000, सो दिस विल बी माइनस टैन इनवर्स W अपॉन 1000, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अकॉर्डिंग टू न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर यहाँ पे प्लस माइनस साइन चेंज होता है। तो नाउ वी गेट ए फाइनल इक्वेशन ऑफ ए फेस एंगल। तो फेस एंगल का मैं यहाँ पे इक्वेशन लेती हूँ, सो योर फाइनल फेस एंगल इक्वेशन इज, हमको मिलता है फाइ इज इक्वल टू माइनस 270 प्लस टैन इनवर्स W बाय 5 प्लस टैन इनवर्स W बाय 40 माइनस टैन इनवर्स W बाय 200 माइनस टैन इनवर्स W बाय 1000, ओके। नाउ हमको फेज एंगल चाहिए, सो वी हैव टू अज्यूम द वैल्यू ऑफ W है। अगर इसमें देखोगे आप तो अननोन फैक्टर कौन है W, तो आप W की वैल्यू अज्यूम करोगे और उसके लिए फेज एंगल फाइंड करोगे। तो आप W की वैल्यू 7-8 वैल्यू अज्यूम करोगे, लेकिन उसमें आपकी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी आनी चाहिए, ठीक है। सो हियर वी अज्यूम द वैल्यू एज ए 0.1 से हम लोग स्टार्ट करेंगे, फिर 1, फिर इस हिसाब से हम लोग वैल्यूज लेते रहेंगे। सो वी हैव टू अज्यूम द वैल्यू ऑफ W हियर। सो आप क्या करोगे, अकॉर्डिंग टू द कॉर्नर फ्रीक्वेंसी, हमारी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी कितनी है 5, 10, 240 एंड 1000, सो वो हमारी कॉर्नर फ्रिक्वेंसी उस वैल्यू में आनी चाहिए। सो वी हैव टू अज्यूम एटलीस्ट 5 to 6 वैल्यू टू परफॉर्म दी फेस प्लॉट, ठीक है। तो हियर आई कंसीडर स्टार्टिंग वैल्यू एज 0.1, फिर मैंने 1 वैल्यू अज्यूम की, देन 10, 13, 16, इसमें से कोई भी वैल्यू आप ले सकते हो अपनी मर्जी से, देन 100 एंड 1000, मतलब जिसमें आपका जो कॉर्नर फ्रिक्वेंसी होती है वो कॉर्नर फ्रिक्वेंसी आनी चाहिए, ठीक है। तो वेन आई पुट 0.1 इन दी फेज एंगल फॉर्मूला जो हमारा आया है, तो हमको एंगल मिलता है माइनस 268.7,
when I put 1, I get angle is 257 degree. Then 10 के लिए आता है minus 196. Accordingly we get the angle, that is the phase angle. ठीक है. So next we have to find out the starting point. क्योंकि अगर आपको graph को draw करना है तो be required है starting point. कहाँ से इसको start करना है तो starting point को represent कर. So here y is equal to 20 log of m. So which is calculated for the first factor. ठीक है. So our first factor जो हमारा था that is 1 अपॉन जे डब्ल्यू क्यूब था. ठीक है. तो आप m के जगह पे पुट करोगे 1 अपॉन डब्ल्यू क्यूब, ये जो रहेंगे ना ये. ठीक है. और w की वैल्यू आप अज्यूम करोगे जो आपने यहाँ पे अज्यूम की, दैट इज 0.1. सो योर स्टार्टिंग पॉइंट इज y इज इक्वल टू 20 लॉग ऑफ m, m के जगह पे आएगा 1 अपॉन डब्ल्यू क्यूब एंड पुट w इज इक्वल टू 0.1 हियर. व्हेन आई पुट 20 लॉग ऑफ 1 अपॉन 0.1 क्यूब, सो आई गेट y इज इक्वल टू प्लस 60 db, दैट इज अवर फर्स्ट पॉइंट. ओके. सो नेक्स्ट वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ पेपर. नेक्स्ट वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ पेपर. सो फर्स्ट ग्राफ पेपर इज ऑफ ए मैग्नीट्यूड प्लॉट. सो दिस ग्राफ पेपर इज कैलकुलेटेड ऑन सेमी लॉग पेपर. ओके. सो हियर आई ड्रॉ ए ग्राफ पेपर. अलोंग एक्स एक्सिस यू हैव टू पुट द डब्ल्यू वैल्यू. ठीक है. यहाँ पे आपको लेनी है W की वैल्यू. तो मैंने 0.1 स्टार्टिंग पॉइंट लिया था. तो इसके बाद आप 10 लाइन काउंट करोगे. 10 लाइन के बाद आपका आएगा 1, उसके बाद 10 लाइन के बाद आप लोगे 10, उसके बाद 10 लाइन के बाद लोगे 100 एंड 10 लाइन के बाद आप लोगे 1000. ठीक है. उसके बाद अवर स्टार्टिंग पॉइंट इज प्लस 60 एंड यूर जो क्यूमुलेटिव स्लोप हमारा आया है वो आया है 0, माइनस 60, माइनस 40, माइनस 20. तो हमारी जो रेंज बनेगी मैग्नीट्यूड प्लॉट की वो रेंज भी बनेगी. आप यहाँ पे जो 0 डीबी बाय डीबी जो है हमारा 0, इस लाइन को आप करोगे डार्क. ठीक है. मैग्नीट्यूड प्लॉट में इंपॉर्टेंट लाइन होती है 0 की. ठीक है. उसके ऊपर मैं स्केल लेती हूँ. ऊपर आएगा मेरा प्लस 20, यहाँ पे आएगा प्लस 40 और यहाँ पे आएगा प्लस 60. ठीक है. ये सेमी लॉग पेपर पे आपको ड्रॉ करना पड़ता है. दिस इज माइनस 20, दिस इज माइनस 40 एंड माइनस 60. ठीक है. यहाँ पे जो आपका कॉर्नर फ्रिक्वेंसी होता है, पहले फैक्टर का कॉर्नर फ्रिक्वेंसी नॉट अवेलेबल था तो नेक्स्ट जो कॉर्नर फ्रिक्वेंसी आई थी हमारी वो थी 5. तो इसके बाद पांचवी लाइन आएंगी आपकी, दैट इज 5. तो आप क्या करोगे, जो 5 है उस लाइन को मैग्नीट्यूड प्लॉट के लिए डार्क करके रखोगे. वो किस लिए वो मैं आगे बताती. नेक्स्ट हमारी कॉर्नर फ्रिक्वेंसी थी 40, मतलब इसके बाद चौथी लाइन आपकी होंगी 40 की. तो यहाँ पे 40 की लाइन को आप करोगे डार्क. ठीक है. नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी थी हमारी 200, तो 100 के बाद सेकंड लाइन होगी मेरी 200 की. तो आई डार्क दिस लाइन ऑफ 200 एज ए कॉर्नर फ्रिक्वेंसी. और नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी थी आपकी 1000, तो ये 1000 की लाइन को मैं यहाँ पे डार्क कर दूँ. ठीक है. देन अवर फर्स्ट स्टार्टिंग फैक्टर विच इज हैविंग स्टार्टिंग पॉइंट इज y, दैट इज प्लस 60. और पहला फैक्टर था हमारा 1 अपॉन जे डब्ल्यू क्यूब. उसके लिए कॉर्नर फ्रिक्वेंसी नॉट अप्लीकेबल है. लेकिन आप इसको कहाँ तक एक्सटेंड करोगे, नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी तक. उसका क्यूमुलेटिव स्लोप कितना है, माइनस 60. तो ये नीचे जाएगा 20, 40 और 60, मतलब ये यहाँ पे आएगा. लेकिन ये एक्सटेंड कहाँ तक होगा, नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी तक, मतलब यहाँ तक. फिर आप लिखोगे यहाँ पे फैक्टर का नाम, दैट इज 1 अपॉन जे डब्ल्यू क्यू और इसका स्लोप है माइनस 60 डिग्री. ठीक है. नेक्स्ट फैक्टर था हमारा 1 प्लस जे डब्ल्यू बाय 5. इसका क्यूमुलेटिव स्लोप था माइनस 40. तो यहाँ से 20 और 40, मतलब ये आपका आएगा माइनस 40. और आप इसको एक्सटेंड करोगे कहाँ तक, नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी तक. तो ये आएगा आपका सेकंड फैक्टर, दैट इज 1 प्लस जे डब्ल्यू बाय 5 और इसका स्लोप है माइनस 40. ठीक है. नेक्स्ट फैक्टर था हमारा 1 प्लस जे डब्ल्यू बाय 40. उसका क्यूमुलेटिव स्लोप आया था माइनस 20. तो इससे 20 डिस्टेंस नीचे लेके जाओ. इसको एक्सटेंड कहाँ तक करोगे, नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी तक. तो ये आएगा मेरा नेक्स्ट फैक्टर 1 प्लस जे डब्ल्यू बाय 40 और स्लोप है माइनस 20. ठीक है. नेक्स्ट मेरा फैक्टर था, उसके लिए क्यूमुलेटिव स्लोप आया था मेरा
माइनस 40, तो यहाँ से 20 और 40, माइनस 40 डिस्टेंस अकॉर्डिंग टू दिस स्केल हम लोग लेंगे और इसको एक्सटेंड करूंगे नेक्स्ट कॉर्नर फ्रिक्वेंसी तक, और वो फैक्टर आएगा 1/1 प्लस जे डब्ल्यू बाय 200 और स्लोप था माइनस 40, ठीक है। नेक्स्ट मेरा स्लोप था प्लस 60, माइनस 60, तो ये 20, 40, माइनस 60 और एक्सटेंड कहाँ तक होगा आपका, नेक्स्ट फैक्टर तक, वो फैक्टर का नाम यहाँ पे आप लोगे, ठीक है। सो ये मेरा पहला फैक्टर था 1/JW³, दूसरा फैक्टर 1+JW/5, तीसरा फैक्टर 1+JW/40, चौथा फैक्टर था 1/1+JW/200 और नेक्स्ट था मेरा 1/1+JW/1000 और उसके लिए स्लोप था माइनस 60, ठीक है। तो ये है आपका मैग्नीट्यूड प्लॉट, ये क्या है आपका मैग्नीट्यूड प्लॉट, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। अभी यहाँ से आपको क्या चाहिए, तो ये जो आपका स्लो ग्राफ है, ये ग्राफ जहाँ पे भी आपके इस जीरो लाइन को टच करेगा, यहाँ पे टच कर रहा है, तो उस लाइन का आप फाइंड करोगे W, ठीक है। तो ये W आपका होगा गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी और वो कितना आ रहा है 5 रेडियन पर सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव टू परफॉर्म ऑन दिस फेस प्लॉट, तो फेस प्लॉट में मिनिमम एंगल कितना है, तो मिनिमम एंगल यहाँ पे है -181, मतलब आप, और हाईएस्ट एंगल कितना है -268, तो आप यहाँ पे 30-30 रेंज में एंगल ले सकते हो। तो आई कंसीडर हियर -60, -90, देन -120, -150, -180, देन -210, -240, -270, इस हिसाब से मैं एंगल ले रही हूँ, ठीक है। देख 0.1 पे कितना एंगल आया है -268, -268 मतलब आपका हो जाएगा यहाँ पे कहीं तो भी। उसके बाद 1 पे एंगल आया है, 1 पे एंगल आया है -257, मतलब ये आएगा कहीं तो भी यहाँ पे 240, यहाँ पे आएगा कहीं तो भी। देन 10 पे एंगल आया है -196, सो दिस विल बी, इधर अगर देखोगे तो -196 मतलब यहाँ पे आएगा। देन 13 पे आया है -13, मतलब 13 के 10 के बाद तीसरी लाइन यहाँ पे 13 होगा, तो 13 पे आया है -187, तो -187 मतलब ये यहाँ पे कहीं तो भी एंगल आएगा। सिमिलरली 100 पे आएगा -147, 100 पे आएगा -147 मतलब यहाँ पे आएगा, और 1000 पे आया है -216, -216 मतलब ये यहाँ पे कहीं तो भी आएगा। नेक्स्ट वी हैव टू ड्रॉ दिस ग्राफ, ठीक है। ये आप इस तरीके से इसको पॉइंट को ज्वाइन करोगे, आपको क्या करना है इसमें, ये जो 180 की लाइन है इसको आप करोगे डार्क, ठीक है। अभी आपको क्या कैलकुलेट करना है, ये आपका है फेस प्लॉट, ठीक है। तो ये फेस प्लॉट जहाँ पे भी इस -180 डिग्री लाइन को कट करेगा उसका W फाइंड करना है। तो ये कहाँ पे कट कर रहा है, -180 पे, यहाँ पे, तो ये W आप फाइंड करोगे कितना है। तो I सपोज कंसिडर 5 के बाद है, तो 8 लाइन वगैरह होंगी, तो ये हो जाएगा आपका फेस क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी, दैट इज 8 रेडियन पर सेकंड। अभी ये दो जगह पे कट कर रहा है, एक यहाँ पे और फिर से यहाँ पे, तो इसका W कितना है, वो आ रहा है 100 के बाद सेकंड लाइन, तो 200, तो आपका फेस क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी 2 आ रहा है 200 रेडियन पर सेकंड। तो यहाँ पे आपके दो आ रहे हैं फेस क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी और एक आ रहा है आपका गेन क्रॉस ओवर फ्रिक्वेंसी। नेक्स्ट यू हैव टू फाइंड आउट दी फेज मार्जिन एंड गेन मार्जिन, ठीक है। PM विच इज कॉल्ड एज ए फेज मार्जिन, ठीक है, और GM विच इज कॉल्ड एज ए गेन मार्जिन, ठीक है। तो ये जो आपका ग्राफ है मैग्नीट्यूड ग्राफ, ये जहाँ पे भी 180 डिग्री को, जहाँ पे भी जीरो लाइन को कट किया है वही पॉइंट को आप नीचे लेके आओगे, और ये फेज एंगल पे जहाँ पे कट करेगा, फेज प्लॉट पे जहाँ पे कट करेगा उसका आप फाइंड करोगे फाइ, ठीक है। तो सपोज आई कंसिडर कि मेरा फाइ डेंटिट्यू वैल्यू लेते हैं, तो मेरा फाइ यहाँ पे आया है -220 डिग्री, ऐसा मेरा एंगल आया है। तो आपका फेज एंगल का फॉर्मूला हो जाता है फेज एंगल, फेज मार्जिन विच इज इक्वल टू 180 प्लस फाइ, तो फाइ आपका आया है -220, तो मेरा फेज मार्जिन हो जाएगा 180 प्लस -220, ठीक है। तो इसका जो भी एंगल आएगा, वो जो भी वैल्यू आएंगी इसकी आ जाएंगी निगेटिव,
ठीक है, अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो मेरा ये मिल गया फेज मार्जिन। उसके बाद गेन मार्जिन कहाँ से मिलेगा, तो ये आपका जो फेज प्लॉट है, ये जहाँ पे भी 180 डिग्री को कट किया है, यहाँ पे किया और यहाँ पे किया, तो आप यही पॉइंट को ऊपर लेके जाओगे और मैग्नीट्यूड प्लॉट टू जीरो लाइन तक का ये जो डिस्टेंस होगा, ये होगा आपका गेन मार्जिन। ठीक है, तो ये 20 डिस्टेंस है, तो पहला गेन मार्जिन आपका आया है 20 डिग्री। ठीक है, इतना। और फिर से ये एक जगह पे कट किया है, तो वही लाइन को मैं ऊपर लेके जाऊंगी, तो मैग्नीट्यूड प्लॉट टू जीरो लाइन तक का जो डिस्टेंस होगा वो मेरा होगा गेन मार्जिन। तो गेन मार्जिन टू मेरा आया है, तो ये मेरा डिस्टेंस आई थिंक 40 है, तो दिस विल बी 40 डिग्री। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखना है, जीरो लाइन के ऊपर अगर गेन मार्जिन आता है तो वो होता है निगेटिव, और जीरो लाइन के नीचे आता है तो वो होता है पॉजिटिव। तो इसमें दोनों भी जीरो लाइन के नीचे ही आए हैं, तो योर गेन मार्जिन वैल्यू इज पॉजिटिव। ठीक है, तो यहाँ पे गेन मार्जिन दो आई है, गेन मार्जिन वन विच इज 20 और गेन मार्जिन टू विच इज 40, तो ये दोनों वैल्यू आपकी पॉजिटिव आई है। ठीक है, तो आपको ध्यान में क्या रखना है, हमको चार वैल्यू चाहिए होती है फ्रॉम दिस बोथ प्लॉट। तो एक हम लोग फाइंड करते हैं गेन मार्जिन, दूसरी फाइंड करते हैं फेज मार्जिन, यहाँ पे फाइंड करते हैं गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे फाइंड करते हैं फेज क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी। ठीक है, अगर आपकी फेज मार्जिन एंड गेन मार्जिन दोनों की वैल्यू अगर पॉजिटिव आई तो आपकी सिस्टम जो होगी वो स्टेबल होगी। ठीक है, अगर आपकी दोनों की वैल्यू अगर बोथ आर निगेटिव आई तो ये सिस्टम हो जाती है अनस्टेबल। ठीक है, अगर एक की पॉजिटिव और एक की निगेटिव आई तो ये भी सिस्टम आपकी हो जाती है अनस्टेबल सिस्टम। ठीक है, तो इन दिस न्यूमेरिकल वी गेट फेज मार्जिन वैल्यू इज पॉजिटिव, फेज मार्जिन वैल्यू दैट इज निगेटिव एंड गेन मार्जिन वैल्यू दैट इज पॉजिटिव, मतलब ये प्लस माइनस है, तो द सिस्टम ऑफ द स्टेबिलिटी ऑफ दिस सिस्टम इज ए अनस्टेबल सिस्टम। ओके, सो इन दिस वे यू हैव टू कैलकुलेट फेज प्लॉट, मैग्नीट्यूड प्लॉट, गेन मार्जिन, फेज क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी एंड गेन क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी, अकॉर्डिंगली वी कैन से व्हाट इज द स्टेबिलिटी ऑफ द गिवन ट्रांसफर फंक्शन विच इज यूज इन ए कंट्रोल सिस्टम फॉर कैलकुलेटिंग द स्टेबिलिटी। ओके, सो टुडे वी स्टॉप हियर, थैंक यू सो मच।